हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। वेलकम टू एस टेक्निकल चैनल। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ मीवी प्ले का ब्लूटूथ स्पीकर। मुझे पता है कि काफ़ी देर हो चुका है, अभी तक आपको सब कुछ पता ही चल गया होगा। तो मैंने गलती से पहले जो ऑर्डर था वो मीवी के वेबसाइट से कर दिया, तो उसमें मुझे बहुत सारा दिक्कतों का सामना करना पड़ा। तो मैं और एक वीडियो में मीवी के वेबसाइट के बारे में बहुत मतलब जो मुझे जो दिक्कत हुआ वो सब के बारे में बोलूँगा। और ये प्रोडक्ट मैंने अमेज़ॉन से लिया है 900 रुपीज़ में। दोस्तों, इस प्रोडक्ट का प्राइस 2 दिन पहले 800 रुपये था, 2-3 और मुझे 900 में ख़रीदना पड़ा वो मीवी के वेबसाइट की वजह से। तो दोस्तों ये ऑर्डर मैं परसों किया था अमेज़ॉन से और आज मुझे मिल गया है, मतलब 2 दिन में। मैं कोलकाता और मेट्रो सिटी में नहीं रहता, इसलिए एक दिन बाद मिला। कल ही मिल जाता अगर मैं कोलकाता में रहता। तो दोस्तों, कभी भी प्रोडक्ट क्या खरीदें तो मीवी के वेबसाइट से खरीदने से पहले मैं तो 1000 बार सोचूंगा। तो ये रहा प्रोडक्ट, ये रहा इसका डेटा केबल जो काफ़ी छोटा है, चार्जिंग केबल, और ये ऑक्स केबल। जो कलर है ऑरेंज, ये मुझे काफ़ी पसंद आया था। तो देख पा रहे हैं प्रोडक्ट का बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है प्राइस के हिसाब से। और दोस्तों, इधर पैसिव रेडिएटर, बहुत सारे भाइयों ने कहा कि इधर पैसिव रेडिएटर नहीं है, लेकिन इसमें है। इधर जो स्पीकर है तो वो अप साइड पे है, और जो पैसिव रेडिएटर है वो नीचे के साइड में। इधर एक पैसिव रेडिएटर है और इधर एक स्पीकर है। तो इसी के वजह से इसमें जो बैस, जो साउंड जो इसमें सबने बोला था इसमें ज़्यादा बैस बहुत अच्छा है, वो इस पैसिव रेडिएटर की वजह से है। और इधर पावर प्ले पॉज बटन। मैंने सुना है कि इसका जो बटन है बहुत हार्ड है, लेकिन उतना भी नहीं है, चल जाएगा काम। और चलिए इसे पावर ऑन करते हैं हम। पावर ऑन, ब्लूटूथ मोड। तो दोस्तों, इसका साउंड टेस्ट करते हैं। तो ये देखने में बहुत प्यारा सा लगा मुझे, इस कलर में, ऑरेंज कलर में बहुत ही प्यारा लग रहा है। और मतलब हम एक म्यूज़िक प्ले करते हैं। डिफ़ॉल्ट में इसका मैक्सिमम वॉल्यूम में ही ऑन होता है, ठीक है। और मैं मैक्सिमम वॉल्यूम दे चुका हूँ। नीचे वाला पार्ट काफ़ी मतलब वाइब्रेट कर रहा है, क्योंकि दोस्तों इधर पैसिव रेडिएटर है, तो इसकी वजह से जो इसका लोअर पार्ट है ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है। और
मैं माइक को स्पीकर के पास नहीं ला रहा हूँ क्योंकि इससे आपको साउंड का कुछ पता नहीं चलेगा। तो इनिशियल जो मुझे जो लगा कि स्पीकर मतलब बेस ठीक ठाक है बेस, पर मुझे इसका जो लाउडनेस है ना वो थोड़ा कम लगा। मैंने मीवी रोम 2 सुना है, मैं बाद में मीवी रोम के साथ इसका कंपैरिजन और बाकी पे जो मैं ब्लूटूथ स्पीकर यूज़ करता हूँ उसके साथ इसका कंपैरिजन लाऊंगा। बेस ठीक है, बेस ठीक ठाक है, लेकिन इसका लाउडनेस थोड़ा कम है। ठीक है, अगर आप 2 यूज़ करते हैं तो ठीक ठाक चल जाएगा, लेकिन एक मेरे हिसाब से थोड़ा कम है। मुझे और भी डिफरेंट टाइप के सॉन्ग में प्ले करके चलाना मतलब देखना पड़ेगा कि इसका साउंड कैसा आता है, लेकिन इनिशियली मुझे इसका साउंड थोड़ा लो लगा। तो फिलहाल इतना ही दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।